देख सकते हैं ये मेरा चेला आज कुछ नया तरीके से स्टंट कर रहा है। देख सकते हैं आप, देख लो। ये कोई मशीन स्टार्ट करके उठा नहीं रहा है, आप लोग देख सकते हो। बकेट में थोड़ा माटी रखकर और बूम को फैला दिया है और आगे से उठा रहा है, देख सकते हैं आप। चलिए मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जल्दी जल्दी।